हेलो फ्रेंड्स, आई एम भूमिका पांडे एंड टुडे आई विल टेल यू क्लास 10 बायोलॉजी चैप्टर नंबर 7 कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन द टॉपिक ह्यूमन ब्रेन. आई हैव रन हियर द स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन ब्रेन एंड आई विल राइट देयर ऑल पार्ट्स एंड आई विल एक्सप्लेन यू देयर फंक्शंस. दिस इज क्रेनियम. क्रेनियम इज कॉल्ड एज स्कल. दीज लाइनिंग्स आर कॉल्ड मेनिंजेस. This is midbrain. Cerebellum. Spinal cord. Medulla. Pons. Pituitary gland, this is hypothalamus, this is cerebrum. This is CSF. CSF full form is cerebrospinal fluid. Cerebrospinal fluid is present in these spaces between the cerebrum and the skull, which absorb all the shocks. Means when you are jumping, then your brain got shock, so that shock is absorbed by the CSF. So the brain is made up of soft nervous tissue, and brain is contained in a bony box which protects our brain, which is called as cranium, means skull. Skull provide a structure to our face and it also protect our brain. And this cranium have three layers which are called as meninges. These layers, one by one, these are called as meninges. And inside these layers, between cerebrum and skull, there is some fluid which is called as CSF. And CSF I have told you. Now, first we will see cerebrum. Cerebrum, you can see, is present in most part of our brain. So it is present in largest part of our brain, and this is hypothalamus, and this is pituitary gland, pons, medulla, cerebellum, spinal cord, midbrain, cranium and meninges. First, the brain have three main important parts of brain are forebrain, midbrain and hindbrain. Forebrain I have indicated with red color, midbrain I have indicated with green color, and the hindbrain I have indicated with blue color. So the main part, the largest part of brain is forebrain, and this is a small part is midbrain, and this is hindbrain. So first, forebrain. Forebrain have also three parts. Forebrain ke three parts hote hain. Thalamus, limbic system और cerebrum. Cerebrum तो ये सारा का सारा है. Means mainly most part of brain is covered with cerebrum. Means cerebrum is present in the largest amount in our brain. And first thalamus. So thalamus give our signals to our body from the brain. Means thalamus function is to transfer the message from brain to our body. And the next function is of limbic system. Limbic system is also present in forebrain. And limbic system function, fear, hunger, our habit. Means these all things are controlled by limbic system. And the next is cerebrum. Cerebrum is consist of two hemisphere, the left hemisphere and the right hemisphere.
दिस इज द पार्ट फ्रॉम बिटवीन, वी हैव सेपरेट द लेफ्ट एंड राइट साइड. सेरिब्रम इज द लार्जेस्ट पार्ट ऑफ अवर ब्रेन एंड सेरिब्रम इज मेनली फॉर नॉलेज, अवर ऑल लर्निंग कैपेसिटी, अवर ऑल वट वी हैव स्टडीड एंड वट वी हैव लर्न, दैट ऑल थिंग्स आर इन अवर सेरिब्रम. आफ्टर सेरिब्रम देयर इज मिड ब्रेन. मिड ब्रेन इज सिचुएटेड बिलो द फोर ब्रेन एंड अबव द हाइंड ब्रेन. मिड ब्रेन फंक्शन. सो फर्स्ट वी विल सी मिड ब्रेन के. तो वैसे हमारी बुक में सिर्फ 10th क्लास की बुक में मिड ब्रेन के पार्ट्स नहीं हुए हैं. तो मिड ब्रेन जो होता है, मिड ब्रेन हिंड ब्रेन के अबव सिचुएटेड होता है और मिड ब्रेन हमारी बॉडी के वॉल्यूंट्री एक्शंस में हेल्प करता है. तो मिड ब्रेन जैसे हियरिंग रिफ्लेक्सेस मींस जितने भी हमारी बॉडी में रिफ्लेक्स एक्शन होते हैं वो सारे मिड ब्रेन के हेल्प्स होते हैं. फॉर एग्जांपल इफ यू आर पुटिंग योर हैंड अबव द फायर, सो आफ्टर सम मूवमेंट्स यू हैव टू रिमूव योर हैंड. सो दिस इज नॉट डन बाय अवर विलिंग. द नेक्स्ट एग्जांपल, you can't stop your breath more than 2 minutes or 3 minutes. So this is also a function of midbrain. So these all functions are controlled by midbrain in our body. And the next is hindbrain. Hindbrain is present into back side of our body. Means ये हमारे head के पीछे की side पे situated होता है. तो इसके भी अब 3 मेन पार्ट्स होते हैं. हाइंड ब्रेन के 3 मेन पार्ट्स कौन से होते हैं? पॉन्स, मेड्यूला और सेरिबेलम. दिस इज सेरिबेलम एंड दिस इज सेरिब्रम. डोंट बी कंफ्यूज इन दीज. सो पॉन्स, मेड्यूला एंड सेरिब्रम, ये 3 मेन पार्ट्स होते हैं हाइंड ब्रेन के जो हमारे हेड के पीछे की साइड पे सिचुएटेड होता है. तो जो पॉन्स होता है वो हमारी बॉडी में, ये जो ये आला पार्ट है ना, ये आला इधर की साइड पे, इसे हम पॉन्स कहते हैं. और ये मेड्यूला है और ये जो ये मींस ट्री टाइप का स्ट्रक्चर है इसे सेरिबेलम कहते हैं. तो ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट होता है क्योंकि ज्यादातर चीजें इसी में होती हैं. जैसे सेरिबेलम में फंक्शन होता है हमारी हार्ट बीट. अब हार्ट बीट हमारी, दीज आर इनवॉल्यूंट्री एक्शन, दीज आर नॉट डन बाय अवर विलिंगनेस. सो दीज हैपन्स विद द हेल्प ऑफ सेरिबेलम. मीन्स रिस्पिरेशन, अवर हार्ट बीट एंड ऑल दीज, स्वॉलोइंग ऑफ फूड व्हेन वी ईट फूड, फूड गो फ्रॉम ईसोफेगस. सो दीज आर ऑल फंक्शंस ऑफ सेरिबेलम. मीन्स दिस इज फॉर इनवॉल्यूंट्री एक्शंस, मीन दोज एक्शंस विच आर नॉट डन बाय अवर विलिंगनेस. नाउ द आउटर लेयर ऑफ सेरिब्रम इज कवर्ड बाय सेरिब्रल कॉर्टेक्स. उसे हम सेरिब्रल कॉर्टेक्स कहते हैं. तो इसको जो ये आउटर लेयर है सेरिब्रल कॉर्टेक्स, अब इसमें डिफरेंस देखते हैं. सेरिब्रम और सेरिब्रल कॉर्टेक्स में क्या डिफरेंस होता है? तो सेरिब्रल हमारी बॉडी के सबसे ज्यादा पार्ट में प्रेजेंट होता है, लेकिन सेरिब्रल कॉर्टेक्स इसकी अबव लाइनिंग होती है. और जो हमारा सेरिब्रम होता है वो ग्रे और व्हाइट मटीरियल मैटर से बना रहता है, ग्रे और व्हाइट मटीरियल से. बट जो सेरिब्रल कॉर्टेक्स होता है वो पूरा ग्रे मैटर से बना रहता है. और ये 2 हेमिस्फीयर्स में डिवाइड रहता है सेरिब्रम. सेरिब्रम के 2 हेमिस्फीयर्स होते हैं, राइट हेमिस्फीयर और लेफ्ट हेमिस्फीयर. लेकिन जो सेरिब्रल कॉर्टेक्स होता है वो 4 लोब्स में डिवाइडेड रहता है. और जो सेरिब्रम होता है इसमें हमारी सारी की सारी नॉलेज, हमारी सारी की सारी जितनी हमें बिहेवियर की, जितनी भी हमारी लैंग्वेज है, जितना हमने पढ़ा है, जितनी भी हम मैथ्स की सारी इक्वेशन सॉल्व करते हैं और जितना हम पढ़ते हैं वो सारा का सारा याद रहता है हमारे सेरिब्रम में. और
जो ये सेरिब्रम जो ये लाइनिंग्स होती है ना, ये सबके दिमाग में अलग अलग होती हैं, और जिसके दिमाग में जितनी ज्यादा लाइनिंग्स होती है वो उतना ज्यादा इंटेलिजेंट होता है. सो दिस डिपेंड ऑन दिस एंड वी हैव डिस्कस ऑल थ्री पार्ट्स ऑफ फोर ब्रेन मीन्स थ्री मेन पार्ट्स ऑफ ह्यूमन ब्रेन एंड वी हैव ऑल्सो डिस्कस दीज ऑल पार्ट्स. सो इन नेक्स्ट वीडियो वी विल सी हॉर्मोन्स इन प्लांट्स. थैंक यू.